Hello and welcome to SPM IAS Academy. Today we will analyze the Assam Tribune newspaper of 26th January 2020. Please note you can download the PDF version of today's newspaper analysis by clicking the link given in the comment section. You can download the PDF version of December 2019 magazine from our website spmiasacademy.com, and you can collect December 2019 compilation of newspaper analysis in printed magazine form from our Ganeshguri Center. And this is the address of our Ganeshguri Center. This is the list of the topics that we will cover from today's newspaper. And the first article is about Rohingyas. And this topic is important from our syllabus, Paper 3, International Relations, India and its Neighborhood. This article talks about Rohingya issues. And with help of this article, we will try to understand who are Rohingyas, what are their issues, and what are the current developments regarding Rohingyas and impact of this Rohingya issues on India's interest. So we will analyze this entire article from these four point of view. So let us first of all understand who are Rohingyas. So first of all, let us see, this is Myanmar. With help of this diagram, first of all, locate this country Myanmar, and iska jo ye western province hai in Bay of Bengal, it is coastal province in Bay of Bengal, uska naam hai Rakhine state. And ye is area mein ek tarah ki community rehti hai jiska naam hai Rohingyas. Ye community Islamic religion ko follow karti hai. These are Muslim community people and they speak Bengali language. So Bengali speaking Islamic people living in Rakhine states are Rohingya community of Myanmar. जबकि म्यांमार का जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन है वो बुद्धिस्ट रिलीजन को फॉलो करता है और जो लैंग्वेज ये बोलते हैं वो है बर्मीज. तो ये जो रोहिंग्याज हैं दे आर इन माइनॉरिटी इन म्यांमार. अब देखते हैं व्हाट आर द इश्यूज और चैलेंजेस फेस्ड बाय रोहिंग्याज. सो ये जो मेजॉरिटीज हैं म्यांमार के, जो बुद्धिस्ट मेजॉरिटीज हैं, दे कंसिडर दीज रोहिंग्याज एज illegal migrants who have illegally entered into Myanmar and have settled in the Rakhine province of Myanmar, and that is why they are not granted citizenship of Myanmar. According to 1982 Burmese or Myanmar citizenship law, these Rohingyas have to prove that they have been staying in Myanmar prior to 1823. आप सबको पता है कि 1823 में फर्स्ट एंग्लो बर्मीज वॉर लड़ा गया था और जो ये बुद्धिस्ट मेजॉरिटी लोग हैं म्यांमार के, वो एक्यूज करते हैं कि उस टाइम में ये रोहिंग्या लोग इलीगली म्यांमार के अंदर घुस के सेटल हो गए थे, और इस कारण से बर्मा के इस या म्यांमार के इस लॉ के हिसाब से दीज पीपल हैव टू प्रूव, दीज रोहिंग्या पीपल हैव टू प्रूव दैट दे हैव बीन स्टेइंग इन रखाइन प्रोविंस इवन बिफोर 1823. और ये अपने आप में प्रूफ कर पाना लगभग इम्पॉसिबल है कि ये इनके एंसेस्टर्स यहाँ पे 200 सालों से पहले से रह रहे हैं. एंड दैट इज व्हाई ऑलमोस्ट ऑल रोहिंग्यास हैव बीन डिक्लेयर्ड इलीगल माइग्रेंट्स, दे हैव नॉट बीन गिवन सिटीजनशिप ऑफ म्यांमार, एंड नाउ दे आर टॉर्चर्ड बाय द म्यांमार्स मेजॉरिटी पॉपुलेशन दैट इज बुद्धिस्ट. दे आर टॉर्चर्ड, किल्ड, रेप्ड बाय द मेजॉरिटी कम्युनिटी ऑफ म्यांमार. और इस कारण से यूनाइटेड नेशन ने एक बार कहा है कि रोहिंग्या आर द मोस्ट परसेक्यूटेड कम्युनिटी इन द वर्ल्ड. सो व्हाट आर द चैलेंजेस, करंट चैलेंजेस फेस्ड बाय रोहिंग्याज. सो दीज रोहिंग्यास, बिकॉज ऑफ एट्रोसिटीज कमिटेड बाय द मेजॉरिटी ऑफ बुद्धिस्ट पॉपुलेशन ऑफ म्यांमार, दीज रोहिंग्याज हैव लेफ्ट देयर नेटिव प्लेस एंड दे हैव सेटल्ड इन रेफ्यूजी कैंप ऑफ बांग्लादेश. एंड नाउ फॉर सो मेनी ईयर्स बांग्लादेश government had been requesting Myanmar government to resettle or repatriate these Rohingyas back to their original native place. And after so many years of negotiation, finally now Myanmar and Bangladesh government have agreed to sign a repatriation agreement. And according to this agreement, now Myanmar government has agreed to repatriate these Rohingya refugees back to their native place in Rakhine state. लेकिन अब ये रोहिंग्या लोग जो बांग्लादेश के अंदर रिफ्यूजी कैंप्स में रह रहे हैं,
उन लोगों ने साफ साफ मना कर दिया है दैट दे डोंट वांट टू गो बैक टू देयर ओरिजिनल नेटिव प्लेस बिकॉज ऑफ द फियर ऑफ परसिक्यूशन. उनको लगता है कि अगर वो वापस अपने ओरिजिनल नेटिव प्लेस पे चले गए तो उनको वापस एक्सप्लॉइट किया जाएगा, हरास किया जाएगा. अब देखते हैं जो करेंट डेवलपमेंट है रिगार्डिंग दीज रोहिंग्यास. सो गाम्बिया, अ स्मॉल मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री दैट इज इन वेस्ट अफ्रीका. आप देख सकते हैं छोटा सा मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री है गाम्बिया जो वेस्ट अफ्रीकन पार्ट में लाई करता है. उसने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में ICJ में म्यांमार गवर्नमेंट के अगेंस्ट कंप्लेन किया है. चूंकि गाम्बिया भी एक मुस्लिम कंट्री है और म्यांमार के अंदर जो रोहिंग्याज हैं वो भी मुस्लिम कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं और उनका लगातार एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है. इस कारण से बिकॉज ऑफ इस्लामिक एफिनिटी गाम्बिया ने ICJ में कंप्लेन किया है कि म्यांमार सरकार जीनोसाइड कर रही है ऑफ जो रोहिंग्या लोग हैं उनको एक्सप्लॉयट कर रही है एंड इट इज प्रैक्टिसिंग जीनोसाइड अगेंस्ट रोहिंग्याज. And that is why the Myanmar government is exploiting Genocide Convention of United Nations. Genocide Convention of United Nations was signed in 1946 and according to this convention, committing genocide is an international crime. एक बार briefly जरा समझ लेते हैं genocide का मतलब क्या. Genocide इन दोनों टर्म्स से बना है. Gene मतलब a large number of people belonging to a particular committee and side मतलब killing. तो genocide मतलब killing of people who belong to a particular group. और इस केस में genocide हो रहा है रोहिंग्यास का. दीज रोहिंग्यास belong to a particular community और उनके अगेंस्ट atrocities कर रहे हैं. सो दिस कैन बी कॉल्ड genocide. और इस ग्राउंड पे गाम्बिया ने कंप्लेन किया है इन इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस दैट म्यांमार गवर्नमेंट इज प्रैक्टिसिंग genocide अगेंस्ट रोहिंग्यास. तो ये मैटर अब चला गया है ICJ में और ICJ ने अब डायरेक्शंस दिए हैं म्यांमार गवर्नमेंट को टू टेक मेजर्स टू प्रिवेंट जीनोसाइड अगेंस्ट रोहिंग्यास. एक बार ब्रीफली देख लेते हैं ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस क्या है. ये हम लोग पहले भी कवर कर चुके हैं एंड वी हैड सीन ऑलरेडी दैट इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस इज वन ऑफ द सिक्स प्रिंसिपल ऑर्गन ऑफ यूनाइटेड नेशन. इट इज जुडिशियल विंग ऑफ यूनाइटेड नेशन और यहाँ पे इट्स मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी इज टू एडजुडिकेट इंटरनेशनल लॉज. इसका मतलब ये है कि अगर दुनिया भर का कोई भी कंट्री किसी भी इंटरनेशनल लॉ को वायलेट करता हुआ पाया जाएगा तो उस कंट्री के अगेंस्ट इस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस पे कंप्लेन किया जा सकता है. जैसे इस पर्टिकुलर केस में गाम्बिया ने कंप्लेन किया है अगेंस्ट म्यांमार ऑन द ग्राउंड कि म्यांमार एक इंटरनेशनल लॉ जो जीनोसाइड कन्वेंशन है उसको वायलेट कर रहा है. अब ये देखते हैं इस पूरे रोहिंग्या इश्यूज का इंडिया के इंटरेस्ट पे क्या इंपैक्ट होगा. सो जैसा कि मैंने आपको बताया रोहिंग्याज आर परसिक्यूटेड कम्युनिटी ऑफ म्यांमार. ये इस रखाइन स्टेट में रहते हैं और उनका लगातार एक्सप्लॉयटेशन होता है. दैट इज वाई नाउ दीज रोहिंग्याज हैव क्रिएटेड अ टेररिस्ट ग्रुप इन ऑर्डर टू सपोर्ट देयर इंटरेस्ट इन ऑर्डर टू काउंटर अटैक अगेंस्ट द मेजॉरिटी बुद्धिस्ट कम्युनिटी ऑफ म्यांमार. उन्होंने एक अपना टेररिस्ट ग्रुप बनाया जिसका नाम है हराका अल यकीन. जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन धीरे धीरे मिलिट्री स्ट्राइक्स करता रहता है अलग अलग पार्ट्स में म्यांमार के. अब इंडिया की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है रॉ उसके एक रिपोर्ट के हिसाब से पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी ISI इस टेररिस्ट ग्रुप हराका अल यकीन को सपोर्ट कर रहा है, फाइनेंस कर रहा है, फंड कर रहा है सो दैट दिस हराका अल यकीन कुड कंडक्ट टेररिस्ट स्ट्राइक्स इन इंडिया. सो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि ये जो पूरा का पूरा म्यांमार के अंदर रोहिंग्या इशू है दैट कैन ट्रांसफॉर्म इनटू सिक्योरिटी चैलेंज फॉर इंडिया ऑल्सो. द नेक्स्ट आर्टिकल इज टेकन फ्रॉम नेशनल सेगमेंट. इट इज अबाउट 15 फ्रॉम नॉर्थ ईस्ट गेट्स पद्म अवार्ड. सो दिस टॉपिक इज इम्पॉर्टेंट फ्रॉम आवर सिलेबस पेपर 3 गवर्नेंस पॉइंट ऑफ व्यू. दिस कैन ऑल्सो बी आस्क्ड इन प्रीलिम्स एग्जाम. द आर्टिकल सेज दैट मैरी कॉम द इंटरनेशनल बॉक्सर फ्रॉम नॉर्थ ईस्ट हैज रिसीव्ड पद्म विभूषण अवार्ड एंड दिस इज इंडिया सेकेंड हाइएस्ट सिविलियन अवार्ड. Former Chief Minister of Nagaland SC Jamir has received Padma Bhushan Award, while five personalities from Assam,
will receive Padma Shri Award. They are Indra P.P. Bora. Aap sab jante honge. She is a famous dancer. Lil Bahadur Chhetri is a writer and scholar from Assam. Dr. Kusal Konwar. He is a veterinary doctor and he is also known for the treatment of elephants. Jogendranath Fukan, he is a well-known scholar from Assam, and Dr. Ravi Kannan, he is a physician. So let us briefly understand about these Padma Awards. So Padma Awards are, apart from Bharat Ratnas, are the types of civilian awards in India. Civilian awards matlab jo ye civilian population ko jo awards diye ja sakte hain. Apart from the civilian award, aapko pata hoga ki military awards bhi hamare yahan pe diye jaate hain, Shaurya Chakra, Paramveer Chakra. Lekin civilian logon ko unke extraordinary contribution ke liye in tarah ke awards diye jaate hain. To jo highest civilian award hai wo hai Bharat Ratna. Uske baad jo civilian award diye jaate hain wo hai Padma Awards. और पद्मा अवार्ड्स में सबसे हाईएस्ट है वो है पद्म विभूषण, उसके बाद है पद्म भूषण और उसके बाद आता है पद्म श्री अवार्ड. तो सबसे पहले भारत रत्न अवार्ड के बारे में समझते हैं. इट इज हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड ऑफ इंडिया जिसको 1954 में स्टार्ट किया गया था एंड इट इज गिवन इन रिकॉग्निशन ऑफ एक्सेप्शनल सर्विस और परफॉर्मेंस ऑफ हाईएस्ट ऑर्डर. ओरिजिनली ये जो अवार्ड्स हैं ये सिर्फ चार फील्ड से रिलेटेड लोगों को दिए जाते थे, या तो आर्ट्स, लिटरेचर, सर्विसेज और पब्लिक सर्विसेज और साइंस से रिलेटेड ये अवार्ड्स दिए जाते थे. लेकिन दिसंबर 2011 में इनके क्राइटेरियाज को बदल करके इसको रख दिया गया फ्रॉम एनी फील्ड ऑफ ह्यूमन एंडेवर. मतलब अब सिर्फ आर्ट, लिटरेचर, साइंस या पब्लिक सर्विस से नहीं, जब किसी भी फील्ड से रिलेटेड इंसान को अगर उसने कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कॉन्ट्रीब्यूशन दिया है तो उसको भारत रत्न अवार्ड दिया जा सकता है. ये जो क्राइटेरिया है इसको स्पेशली बदला गया था इन ऑर्डर टू अवार्ड सचिन तेंदुलकर दिस भारत रत्न अवार्ड, क्योंकि सचिन तेंदुलकर क्रिकेट से हैं और क्रिकेट इन चारों क्राइटेरियाज में नहीं सेट होता था. और भारत रत्न अवार्ड देने के लिए जो क्राइटेरिया है वो ये है कि द प्रेसिडेंट गिव्स भारत रत्न अवार्ड बट द रिकमेंडेशन मस्ट कम फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर साइड विथ. और एक और कंडीशन है कि एक साल में मैक्सिमम 3 इंसान को भारत रत्न अवार्ड दिया जा सकता, उससे ज्यादा नहीं दिया जा सकता. कई साल ऐसे भी होते हैं जहां पे किसी को भी भारत रत्न अवार्ड नहीं दिया जाता है. जो रिसिपियंट्स होते हैं उनको भारत रत्न अवार्ड में उनको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है जिसको सनद कहते हैं. उसके अलावा प्रेसिडेंट उनको एक इस तरह का पीपल लीफ शेप्ड मेडल देते हैं भारत रत्न का. लेकिन एक बात आपको ध्यान रखनी है कि देयर इज नो मॉनेटरी ग्रांट एसोसिएटेड विद भारत रत्न. और जो भारत रत्न रिसिपियंट्स होते हैं दे आर 7th इन द रैंक इन इंडियन ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस. आपने ये ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस अपने बेसिक पॉलिटी क्लास में जरूर पढ़ा होगा, जब आपने देखा होगा कि जो अलग अलग डिग्निटरीज को अलग अलग ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस दिया जाता है जिसमें प्रेसिडेंट ऑफ कोर्स प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कम्स एट द टॉप. तो उस ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस में भारत रत्न अवार्डीज 7वें नंबर पे आते हैं. लेकिन भारत रत्न अवार्डीज दे कैन नॉट यूज भारत रत्न एज अ टाइटल. जैसे कि अगर सचिन तेंदुलकर जी को भारत रत्न अवार्ड मिला है तो अपने आप को अपना नाम भारत रत्न सचिन तेंदुलकर नहीं कह सकते. रीजन बीइंग दैट दिस इज नॉट अलाउड अंडर आर्टिकल 18 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, दैट इज एबोलिशन ऑफ टाइटल. अपार्ट फ्रॉम भारत रत्न द सेकेंड काइंड ऑफ सिविलियन अवार्ड्स आर पद्मा अवार्ड्स. And Padma Awards were also instituted in 1954. Padma Awards are of 3 categories. Padam Vibhushan, jo highest hota hai, uske baad Padam Bhushan, uske baad Padam Shri. And these Padma Awards are given on the day of Republic Day. And these are not conferred generally posthumously. Matlab marno uprant ye generally nahi diye jate. Lekin extraordinary circumstances mein marno uprant bhi diye ja sakte hain. And Padma Awards are given in various disciplines or various fields like art, social work, public affairs, science, literature, etc. Padma Shri Award jo aapko maine kaha ki in criteria, in categories mein sabse niche aata hai, uske liye jo category requirement hai ya qualifications hai वो है इट द पर्सन मस्ट बी फॉर आइडेंटिफाइड फॉर डिस्टिंग्विश्ड सर्विस. उसके ऊपर पद्म श्री अवार्ड के ऊपर आते हैं पद्म भूषण अवार्ड. उसके लिए जो कंडीशंस हैं या क्राइटेरियाज हैं दैट इज दैट द पर्सन मस्ट बी डिस्टिंग्विश्ड फॉर सर्विस ऑफ अ हायर ऑर्डर. और सबसे ऊपर आते हैं पद्म विभूषण
उसके अंदर जो क्राइटेरियाज हैं दैट इज एक्सेप्शनल एंड डिस्टिंग्विश्ड सर्विस. द नेक्स्ट आर्टिकल इज टेकन फ्रॉम इकोनॉमी सेगमेंट. इट इज रिगार्डिंग जेंडर बजटिंग वेयर मणिपुर गवर्नर डॉक्टर नजम हब्दुल्ला सेज दैट द गवर्नमेंट मस्ट गो फॉर जेंडर बजटिंग. दिस टॉपिक इज इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर सिलेबस पेपर फॉर इंडियन इकोनॉमी. दिस कैन ऑल्सो बी आस्क्ड इन प्रीलिम्स एग्जाम. सो जेंडर बजटिंग क्या है, ये जेंडर बजटिंग उसको समझते हैं. अगर सरल शब्दों में बोले तो जेंडर बजटिंग इज अ मेथड ऑफ प्रिपेयरिंग बजट, जहां पे सरकार जब भी अपना बजट प्रिपेयर कर रही हो तो उसमें इस बात का ध्यान रखे कि जो भी बजट के थ्रू स्कीम्स लाए जा रहे हैं, जो भी एक्सपेंडिचर्स के प्रोविजन लाए जा रहे हैं, उसमें मेन और वुमेन दोनों को इक्वल इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है. मेन एंड वुमेन शुड बी केप्ट एट पार व्हाइल एलोकेशन ऑफ फंड्स ड्यूरिंग बजट. तो जेंडर बजटिंग इज अ मेथड टू एंश्योर वुमेन एम्पावरमेंट, मेन स्ट्रीमिंग ऑफ वुमेन, रिड्यूसिंग जेंडर बायसनेस और रिड्यूसिंग जेंडर डिस्पैरिटी. तो इन सब चीजों को रोकने के लिए एक नया तरीका है जिस बजट प्रिपेयर करने का, जिसको हम कहते हैं जेंडर बजटिंग. और ये जो कॉन्सेप्ट है जेंडर बजटिंग का, दैट वॉज फर्स्ट ब्रॉड बाई ऑस्ट्रेलिया इन 1985. इसके अंदर मेनली दो चीजों का ध्यान रखा जाता है. पहला, जब भी कोई गवर्नमेंट इनिशिएटिव लिया जा रहा है तो उसमें यह ध्यान दिया जाता है कि जो गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर्स हैं उससे वुमेन के इंटरेस्ट पे कोई निगेटिव असर तो नहीं पड़ेगा, इसका पहला ध्यान रखा जाता है. इसका एक एग्जाम्पल से इसको समझने की कोशिश करते हैं. आप सबको पता है पहल एक सब्सिडी स्कीम है, प्रत्यक्ष हस्तांतरित लाभ, जिसमें LPG सब्सिडी दी जाती है इन फॉर्म ऑफ डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर. लेकिन अब ये जब डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर का प्रोविजन लाया जा रहा था फॉर LPG सब्सिडी, तो उस टाइम में भारत सरकार ने सोचा कि अगर ये डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर किसी भी फैमिली के मेल मेंबर के अकाउंट में डाल दिया गया तो हो सकता है कि वो मेल मेंबर इसका इस्तेमाल हाउस होल्ड एक्टिविटीज के लिए ना करे, LPG खरीदने के लिए ना करे, हो सकता है इसका इस्तेमाल वो किसी दूसरे एक्टिविटी में जैसे कि अल्कोहल कंज्यूम्पशन में लगा दे. और इस कारण से भारत सरकार ने फैसला लिया कि ये डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर से जो अंडर पहल स्कीम फॉर LPG सब्सिडी करना है, दैट शुड बी डन ओनली इन द अकाउंट ऑफ अ वुमेन मेंबर ऑफ अ हाउस होल्ड. तो दिस कैन बी एन एग्जाम्पल ऑफ जेंडर बजटिंग, जहां पे जब सरकार कोई नई स्कीम ला रही है, कोई नया बजटरी एलोकेशन कर रही है, उसमें इस बात का ध्यान रख रही है कि वुमेन इंटरेस्ट को प्रिजर्व करके रखा जा सके. दूसरा जो स्टेप होता है जेंडर बजटिंग में वो ये होता है दैट देयर मस्ट बी सम वुमेन स्पेसिफिक स्कीम्स इन एवरी ईयर्स बजट इन ऑर्डर टू एंश्योर वुमेन एम्पावरमेंट. सो दैट इज द सेकेंड आस्पेक्ट ऑफ जेंडर बजटिंग, वुमेन स्पेसिफिक स्कीम्स, जैसे कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ या सुकन्या समृद्धि योजना. इस तरह की स्कीम्स भारत सरकार कुछ नए नए स्कीम्स लाती है हर साल इन ऑर्डर टू मेक इंडियन गवर्नमेंट बजट ऑल्सो प्रोएक्टिव फ्रॉम वुमेन इंटरेस्ट पॉइंट ऑफ व्यू. तो इसको हम कहते हैं जेंडर बजटिंग. इंडिया के अंदर भी जेंडर बजटिंग का कॉन्सेप्ट लगातार फॉलो किया जाता है फ्रॉम द ईयर 2006-07 ऑनवर्ड्स. द नेक्स्ट आर्टिकल इज टेकन फ्रॉम इकोनॉमी सेगमेंट. इट इज रिगार्डिंग WTO डिस्प्यूट रिजोल्यूशन बॉडी. दिस टॉपिक इज इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर सिलेबस पेपर फॉर इंडियन इकोनॉमी पॉइंट ऑफ व्यू, दैट कैन ऑल्सो बी आस्क्ड इन प्रीलिम्स एग्जाम. सबसे पहले समझते हैं WTO क्या है. WTO इज एन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन दैट establishes रूल फॉर इंटरनेशनल ट्रेड. तो इंटरनेशनल ट्रेड के लिए जो भी नॉर्म्स होंगे, जो भी रूल्स होंगे, वो रूल्स बनाता है WTO ऑर्गेनाइजेशन पे बनाए जाते हैं. एंड WTO में रूल्स के अलावा एक और बॉडी है WTO के अंदर, जिसका पर्पस है ट्रेड रिलेटेड डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करना. तो अगर कोई एक इंटरनेशनल ट्रेड को कोई दूसरा कंट्री फॉलो करने से इनकार करता है, सो कंप्लेंट कैन बी रजिस्टर्ड अगेंस्ट दैट कंट्री दैट डज नॉट फॉलो द इंटरनेशनल ट्रेड रूल्स. WTO के 164 मेंबर्स हैं और इंडिया हैज बीन अ मेंबर ऑफ WTO राइट फ्रॉम द इनॉग्रल ईयर, दैट इज 1995 इटसेल्फ. WTO's हेडक्वार्टर इज इन जेनेवा स्विट्जरलैंड. WTO जैसा कि मैंने आपको बताया कि उसके दो ही मेन काम है, एक तो लॉ बनाना इंटरनेशनल ट्रेड से रिलेटेड, और दूसरा अगर उस इंटरनेशनल ट्रेड से रिलेटेड कोई डिस्प्यूट हो जाए तो उस लॉ को एडजुडिकेट करना और डिस्प्यूट को रिजॉल्व करना. तो जो लॉ बनाए जाते हैं इंटरनेशनल लॉ रिगार्डिंग इंटरनेशनल ट्रेड, दैट इज फॉर्म्ड इन अ ग्रुप नोन एज मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस. तो मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर के जो WTO मेंबर कंट्रीज है उनके हेड ऑफ द स्टेट यानी कि गवर्नमेंट की मीटिंग होती है,
और इस मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस में कंसेंसस के बेसिस पे, जहां पे वन कंट्री वन वोट का प्रिंसिपल फॉलो होता है, और कंसेंसस के बेसिस पे इंटरनेशनल ट्रेड के लॉ बनाए जाते हैं। और एक बार उस इंटरनेशनल ट्रेड के लॉ को बना लिया गया तो दुनिया भर की सारी मेंबर कंट्रीज को उस लॉ को मानना होता है, और अगर कोई कंट्री उस लॉ को ना माने या किसी भी उसके प्रोविजन को वॉयलेट करे तो उस कंट्री के अगेंस्ट कंप्लेन किया जा सकता है इन एपिलेट बॉडी ऑफ WTO। और इसी एपिलेट बॉडी से रिलेटेड ये न्यूज आर्टिकल है जहां बताया गया कि एपिलेट बॉडी के अंदर टोटल 7 मेंबर्स होते हैं और हर एक मेंबर का टर्म होता है 4 ईयर्स का, और 4 साल के बाद वो मेंबर रिटायर हो जाते हैं। और एपिलेट बॉडी को फंक्शन करने के लिए जो कोरम की रिक्वायरमेंट है दैट इज 3, मिनिमम 3 मेंबर जरूर होने चाहिए इन ऑर्डर टू मेक एनी डिसीजन। लेकिन हाल फिलहाल में अभी इस एपिलेट बॉडी में सिर्फ 1 मेंबर है, बाकी 6 मेंबर रिटायर हो चुके हैं, उनका 4 साल का टर्म पूरा हो गया है, लेकिन वापस से नए मेंबर्स को अपॉइंट नहीं किया जा रहा है। द रीजन बी द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जो डेवलप्ड कंट्रीज को रिप्रेजेंट करता है एट WTO प्लेटफॉर्म, उसने नए अपॉइंटमेंट्स को रोक रखा है, जानबूझ करके उसको स्टॉल कर रखा है, और इस कारण से WTO की जो डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी है उसमें अभी हाल फिलहाल में सिर्फ 1 मेंबर है, और जैसा कि आपको पता है उसको फंक्शन करने के लिए मिनिमम 3 मेंबर होने चाहिए, और इस कारण से WTO की जो अपीलेट बॉडी है दैट इज करेंटली डिसफंक्शनल। पिछले साल यानी कि 2019 के 10 दिसंबर से WTO की अपीलेट बॉडी पूरी तरह से डिसफंक्शनल है, और इस कारण से WTO के अंदर अब कोई भी मेंबर कंट्री अगर अपील करता है तो इट इज लीडिंग टू अ बैकलॉग। उस अपील को डायरेक्टली अभी हियर करने का कोई भी प्रोविजन नहीं है सिंस द अपीलेट बॉडी इज डिसफंक्शनल एंड दिस इज क्रिएटिंग अ बैकलॉग ऑफ अपील इन WTO अपीलेट बॉडी। दैट इज द न्यूज। द नेक्स्ट आर्टिकल इज टेकन फ्रॉम असम सेगमेंट, इट इज रिगार्डिंग चीफ मिनिस्टर समग्र ग्राम उन्नयन योजना। दिस टॉपिक इज इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर पेपर 6 असम इकोनॉमी, स्पेशली द वेलफेयर स्कीम्स फॉर फार्मर्स एंड लेबरर्स ऑफ असम। सो in this article 2 welfare schemes for the farmers of Assam has been mentioned. The first one is Chief Minister Samagra Gram Unnayan Yojana. Under this scheme rupees 30,000 crore will be allotted in 5 years from 2016 to 2021 for welfare of the farmers. The main objective under this scheme is to give technical support to the farmers, like providing them tractors or pumps or helping them in skill development. And the second scheme mentioned under this article is Mukhya Mantri Krishi Sa Sajoli Yojana. Under this scheme, 5 lakh farmers were given one-time grant of rupees 5,000 for buying farm tools and equipments. Let us cover some prelims related facts that came in the newspaper. Sahitya Jyoti Award 2020 has been given to Pradeep Barua and Surya Hajarika. Wangla dance is a folk dance of Khasi tribe of Meghalaya, and 25th January is celebrated as National Voter Day in India. Due to Republic Day celebration, the Assam Tribune office is closed today, so there will be no publication of newspaper tomorrow, that is on 27th January. So we won't be able to come with newspaper analysis tomorrow. Directly we will be coming up with newspaper analysis on Tuesday, that is on 28th January. That's all from our side today. Thanks for watching.